अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास एम्ब्रॉयडरी में है 3 पीस बिन सईद के। ये इसकी प्यारी सी नेकलाइन है। ये फ्रंट के साथ ही प्रिंट वाला बैक साइड है और ये नेकलाइन आपको दिखाता है। चलो, बहुत ब्यूटीफुल डिज़ाइनिंग में एम्ब्रॉयडरी में 3 पीस है। आउट क्लास है और इसकी नफासत इतनी की ज़बरदस्त है। ये मैं आपको दिखाता है। चलो, एम्ब्रॉयडरी है बहुत ही कमाल की। ये पर्सनैलिटी को 4 चांद लगाने वाली क्वालिटी है। ये वैरायटी ऐसी है, वीडियो के तवस्सुल से मैं आपको बताता चलो। ये आपको सिर्फ़ और सिर्फ 500 रुपये एडवांस के साथ होगा बुकिंग आपकी। सिर्फ 500 रुपये एडवांस। ये ऑर्गेन्जा का पैच है ये वाला। कुछ कस्टमर हमारे ऐसे हैं जो एडवांस नहीं देना चाहते, तो उनके लिए माजरत है। फिर आगे से पार्सल रिसीव नहीं करते, फिर उसमें हमारा नुकसान होता है। ये मैं आपको दरअसल हकीकत बताता चलो, ये कोई भी नहीं बताता। जब आप डीसी या एडवांस नहीं देते तो उसमें आप आगे पार्सल रिसीव नहीं करते, तो फिर कंपनी का नुकसान होता है। ठीक है, जैसा कि आप चाहते हैं कैश एंड डिलीवरी हो, हम भी चाहते हैं कि कस्टमर अपना कैश एंड डिलीवरी ज़रूर करें, मगर जिसको सूट रिक्वायर हैं चाहिए वो सिर्फ़ और सिर्फ 50,000 का माल क्यों ना ले, मगर 500 रुपये एडवांस डीसी होगी। डीसी नहीं होती, वो बिल में से माइनस होते हैं। ये आप ऑर्गेन्जा का। और मैं इसका दुपट्टा दिखाता चलूँ बगैर टाइम ज़ाया किए। बहुत ही ब्यूटीफुल दुपट्टा है इसका, कंट्रास्ट में। ये आउट क्लास दुपट्टा है इसका, कटवर्क दुपट्टा है, इसमें कोई कंप्रोमाइज़ नहीं क्वालिटी के ऊपर। ये लाजवाब वैरायटी है। आप अपना ऑर्डर कंफर्म करें, इंशाल्लाह आपको प्रोवाइड करेंगे। 1 सूट चाहिए, 10 सूट चाहिए, जितने भी चाहिए इंशाल्लाह मिलेंगे। ये इसका है एयर जेट किनारी में ट्राउज़र बिन सईद ब्रांड का, जैसा कि आप सबको पता है बिन सईद का क्या है। ये इसका बैक साइड प्लस ये स्टम्प है और ये इसके बाजू का स्लीव्स का डिज़ाइन है। ये डिज़ाइन दिखाता चलो आपको। ठीक है जी, ये इसका है हमारे पास दूसरा आर्टिकल है, गोल्डन में ही है। ये फेवरेट कलर है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन है, 4 चांद लगाने वाला डिज़ाइन है और बहुत ही आउट क्लास डिज़ाइन है। ये आपका फ्रंट, ये आपका बैक साइड, ये वाला 360 रुपये। ये बैक साइड है और ये साथ ही इसके बाजू में लैनूंगा। ठीक, ये काफ़ी पीस है, ये भाई से आप रब्ता कर सकते हैं, इसमें मिल जाएगा आपको। ये इसका कटवर्क दुपट्टा है ये वाला। ये इसका दुपट्टा, ये वाशे वेयर है। ये 2500 का है। इसमें से भी पीस मिल जाएगा? हाँ जी। ये इसमें से 10 का पीस कितने का मिल जाएगा? कौन सा? 360 रुपये। ये एक गज में बाजू, ये बॉडी बन जाएगी यहाँ से? जी जी, 1 गज तो बहुत होता है। चलो मैं पंजा देखो तो यहाँ से देखो। ये आप देखें जी, ये फ्रंट है इसका। नेकलाइन बहुत ब्यूटीफुल डिज़ाइन में, इसमें गोल्डन कलर मैंने दिखाया आपको पहले, और दूसरा कलर ये मैरून रेडिश है। रेडिश मैरून जैसा कि डिमांडेड कलर है और बहुत ब्यूटीफुल डिज़ाइन है इसका। ये बैक साइड है ये वाला, रेडिश मैरून कलर है, बहुत ही प्यारा और बहुत ही आउट क्लास डिज़ाइन है। इसमें हमारे पास 20+ डिज़ाइन है। आपको तस्वीरें आप व्हाट्सएप पे मांगेंगे, तस्वीरें आपको मिलेंगी, आपने सेलेक्ट करना है, घर बैठे आपको पार्सल मिलेगा। COD पे ज़रूर है, मगर 500 रुपये एडवांस के साथ है। 500 रुपये बिल में से माइनस होगा, वो COD नहीं होगी। जैसे जिसे DC कहते हैं, डिलीवरी कहते हैं, वो नहीं होती। डिलीवरी भी आपकी जो मुनासिब सा रेट है वो हम लेते हैं इन सूटों का। ये इसका दुपट्टा जी, बड़ा ही ब्यूटीफुल कंट्रास्ट में मैरून और ब्लैक का कंट्रास्ट है। रेडिश मैरून है और ब्लैक कलर है। बहुत ही प्यारा आर्टिकल है, बहुत ही लाजवाब है, बहुत ही बेमिसाल है। बाकी कलर इंशाल्लाह आपको साथ साथ दिखाएंगे इंशाल्लाह। आज तक के लिए इतना ही। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।
इंशाल्लाह